ब्रह्माय नमः। उठो लवणासुर, मैं तुम्हारी भक्ति से प्रसन्न हुआ। ब्रह्मदेव मुझे वरदान दीजिए। पर मैं तुम्हें वरदान कैसे दे सकता हूँ? क्यों नहीं दे सकते ब्रह्मदेव? क्योंकि मैं तो ब्रह्मा जी नहीं है। हैं? क्या? मैं तो ब्रह्मा जी नहीं है, मैं तो देवराज इंद्र है। मैं तो तेरी तपस्या भंग करने आया था। इसका मतलब मैं पागल बन गया और तू किसी को मुंह दिखाने लायक नहीं रहा। सब राक्षस तुझ पे हंसेंगे। रहा तू लवणासुर का। लवणासुर ही तुझे तो पहाड़ से कूद जाना चाहिए, तुझे जीने का कोई हक नहीं।